दोस्तों, अगर आपके पास कोई एलसीडी या एलईडी टीवी है जिसके अंदर साउंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, या तो साउंड खराब आ रही है या बिल्कुल नहीं आ रही है, तो आप ये वीडियो देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप वह समस्या बिल्कुल आसानी से ठीक कर लेंगे। फ्रेंड, ये मेरे पास एक सोनी ब्रेविया का एलसीडी टीवी है जिसका मॉडल नंबर है KLV32EX330 और इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जब इसको चलाते हैं तो इसकी साउंड फटी फटी आती है और कुछ देर बाद जब इसकी साउंड आईसी थोड़ी हीट होना शुरू हो जाती है तब इसकी साउंड ठीक हो जाती है। तो आज अब मैं इसमें आपको सिखाऊंगा कि इस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक किया जाता है। आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने ब्लोअर की मदद से इस पर हीट डाली तो ये आईसी हीट हो गई और उसकी साउंड ठीक हो गई। तो फ्रेंड, इसके अंदर यही प्रॉब्लम है और अब हम इस प्रॉब्लम का निवारण करने जा रहे हैं और मैं आपको बताऊंगा कि इसको, और अगर आपके सेट में ऐसी दिक्कत आ रही है कि उसमें साउंड बिल्कुल ही नहीं आ रही है तो उसको भी आप किस तरीके से दूर करें, यह भी आप आगे इस वीडियो में सीखेंगे। आप देख सकते हैं ये इस टीवी की साउंड आईसी है जो कि लगी हुई है और अब हम इसकी जगह ये वाली साउंड प्लेट लगा सकते हैं जो कि जिसका नंबर है PAM8610। यह एक क्लास डी एम्पलीफायर है और ये दूसरे वाली जो राइट साइड में रखी हुई है ये है PAM8403। इसमें से राइट वाली 5 वोल्ट पर चलती है और लेफ़्ट वाली 12 वोल्ट की इनपुट सप्लाई पर चलती है। तो इसमें से जो आपको अच्छी लगे वह आप अपने टीवी में लगा सकते हैं, लेकिन इसमें हमें इनकी इनपुट वोल्टेजेस की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं आपको बताऊंगा कि इस मदरबोर्ड में से इनपुट वोल्टेज जो कि इन प्लेट्स को चलाने में मदद करेगी वह कहां से ली जाए। यह एक कॉइल लगी हुई है जिसके बराबर में एक वोल्टेज रेगुलेटर आईसी लगी हुई है, एक कॉइल ये लगी हुई है और इसके बराबर में ये वाली वोल्टेज रेगुलेटर आईसी लगी हुई है और तीसरी कॉइल ये है और इसके बराबर में एक वोल्टेज रेगुलेटर आईसी लगी हुई है। तो यहाँ पर 3 वोल्टेज रेगुलेटर आईसी आप देख सकते हैं, एक ये वाली और एक ये वाली 3 रेगुलेटर आईसी लगी हुई है। तो इन तीनों की वोल्टेज हम देख लेंगे कि कितनी वोल्टेज रेगुलेट कर रही हैं और उसके हिसाब से हम अपनी प्लेट्स को, जो क्लास डी एम्पलीफायर की हमारी प्लेट्स हैं, उनको इसके अंदर लगा लेंगे। चलिए फ्रेंड, डीसी पॉइंटर पर हमने अपने पॉइंटर को पॉइंट कर लिया है और हम वोल्टेज को मेजर करेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए इस वाली कॉइल पर ये 12 वोल्टेज के करीब आ रही है, ये देखिए। तो अगर हम इसके अंदर PAM8610 को लगाना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर ये लगानी पड़ेगी। और ये दूसरी वाली प्लेट जो है 8403, इसको चलाने के लिए 5 वोल्टेज की ज़रूरत पड़ेगी। और ये देखिए यहाँ पर जो कॉइल लगी हुई है, यहाँ पर वोल्टेज रेगुलेटर आईसी यहाँ पर 5 वोल्टेज दे रही है। ये देखिए यहाँ पर 5 वोल्टेज आ रही है। तो अगर हम 8403 को लगाना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर लगानी पड़ेगी। और इसमें अगर हम मेजर करें तो ये देखिए ये 1.11 वोल्टेज के करीब ये रेगुलेट कर रही है वोल्टेज को और हमें अभी फ़िलहाल इस वोल्टेज की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि जो इसकी एग्जिस्टिंग आईसी थी वो मैंने निकाल दी है और इसके अंदर एक मैंने 8403 का एक क्लास डी एम्पलीफायर लगा दिया है। अब मैं बताता हूँ कि इसके अंदर कनेक्शन आपको किस किस तरह से करने हैं। बेसिकली इसके अंदर 4 कनेक्शन आपको करने हैं। 2 कनेक्शन इसके स्पीकर्स के होंगे, एक में हम इसमें इनपुट वोल्टेज देंगे और एक कनेक्शन में हम इसके अंदर इनपुट साउंड देंगे। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि जो इसका ग्राउंड है दोनों का वो मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है और इसके अंदर ये जो देखिए 5 वोल्टेज है, ये मैंने आपको पहले नाप कर दिखाई थी 5 वोल्टेज। तो वहीं पर मैंने कॉइल के पास ये 5 वोल्टेज की इनपुट सप्लाई इसके एम्पलीफायर के अंदर दे दी है। ये जो 2 तार हैं यहाँ से हम इनपुट साउंड इसके अंदर देंगे और ये 2 तार, ये ऊपर वाला और इसके साइड वाला जो तार है ये जाएगा हमारे दोनों स्पीकर्स में। ये देखिए ये वाला तार
और जो इसके बराबर में रेड तार है, ये दोनों तार चले जाएंगे, 4 तार हैं, ये तार चले जाएंगे इसके स्पीकर्स पे, और ये हमारी है इनपुट साउंड। ये जो 2 तार अभी खाली बच गए हैं, इसमें हम इसकी इनपुट साउंड दे देंगे। इनपुट साउंड फ्रेंड हम कहाँ से देंगे, ये देखिए, ये इसका है ऑक्सिलरी, जहाँ से हम टीवी में ईयरफोन कनेक्ट करेंगे। तो ईयरफोन में यहाँ से आउटपुट आएगी, ये देखिए, यहाँ पर देखिए हेडफोन का साइन बना हुआ है। तो यहाँ से टीवी की जो साउंड है वह, ये टीवी में से साउंड निकलेगी और वह हेडफोन में जाएगी, मतलब यहाँ से आउटपुट करेगी। तो यह आउटपुट साउंड हम इसके एम्पलीफायर के अंदर इनपुट दे देंगे और हमारा काम हो जाएगा। तो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी, प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। दोस्तों, आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं, इसलिए कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं, फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पेज को लाइक करना और इंस्टाग्राम पर हमको फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।